वीडियो स्टार्ट हवा आगु सब्सक्राइब लाइक और बेल आइकन को खुंपीवा को पड़िबो। इटा ऑप्शन नुह, बाध्यतामूलक स्टेप। हो विज्ञापन सर। हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। तो आज ये आपने विशाखापट्टनम रे एंड करते वीडियो तापर विजयवाड़ा उल्लेखली वीडियो करनथली। तो आज काली का वीडियो 11 मई रो वीडियो पोस्ट कर दी। तो किंतु एटा बहुत नेक्स्ट पोस्ट टाली कहूनी। तो आपण देखते मो ट्रेन भीतर ही अच्छी। तो आज 12टा बेले पुणे जंक्शन में पहुँची जी। पुणे जंक्शन में पहुँची। आज का वीडियो मुझे काली पोस्ट कर दे। तो काली का वीडियो पोस्ट कर दे। बहुत नेट स्लो जाऊनी। तो आप देखिए बहुत सारा लाइक सब्सक्राइब करूँ। ताद्वारा मुझे बहुत किसी पोस्ट करी पुनर सब किसी महाराष्ट्र डिस्ट्रिक्ट बहुत किसी जगह जो जगह देखी। तो समस्त को बेंगलोर गुड मॉर्निंग। तो मुझे ट्रेन अच्छे तो पारी प्राय तो 3टा स्टेशन तमिल तेलंगाना 3टा स्टेशन पारी आंध्र प्रदेश पारी आंध्र प्रदेश लास्ट विजयवाड़ा पारी तेलंगाना। तो तेलंगाना पर मध्य कर्नाटक शेयर करी। हेलो फ्रेंड्स, तो आस्ते पहुँचे ଆପଣ ଜିନିଷ ମୁଁ କହିଲି ଯେ ମୁଁ ଏବେ ଚାଲିଛି ତାମିଲ। ତ ମୁଁ ରାସ୍ତା ଆସି ପହଞ୍ଚିଛି। ଆପଣ କେଉଁଠି ଦେଖିଛନ୍ତି ମୁଁ ବସିଛି ବସିଛନ୍ତି ବସିଛି ଆପଣ ଦେଖିବେ। ଏବେ ମୁଁ ଆସିକି ଦେଖିବି ଆପଣ ଏବେ ମୁଁ ରାସ୍ତା କ'ଣ ଆସିଛି। ମୁଁ ବି ଜାଣିନି କ'ଣ ରାସ୍ତା କ'ଣ ଉଠେଇଥିଲି ଗାଡ଼ି କେତେ ଥିଲା। ଏବେ ଦେଖିବା ରାସ୍ତା କ'ଣ ଆସିଛି। ଆପଣଙ୍କ ରାସ୍ତାଟି କ'ଣ ଅଛି। ଫାଷ୍ଟ ଅଛି ନାସ୍ତାରେ टमाटो केचप सॉस से आपनकर एक्सप्रेस जो कोणार्क एक्सप्रेस कौन दौरान 2टी ब्रेड अच्छी गोटे आमलेट अच्छी समोसा नाश्ता सिकंदराबाद किसी ट्रेन ठिया ओह्लैसी। देखते यहाँ सिकंदराबाद ये बिरियानी बहुत फेमस भाई। ये बिरियानी धरिकी ठिया मुझे बिरियानी मत नहीं देखे। सिकंदराबाद बिरियानी बहुत फेमस। तो सिकंदराबाद स्टेशन में उठेसी बिरियानी गोटे नेली। तो तार प्राइस नेले 100 टंका। सिकंदराबाद बहुत बड़ स्टेशन मतलब 10टा प्लाटफर्म अच्छे बहुत बड़ स्टेशन। सिकंदराबाद का बिरयानी है ये। सिकंदराबाद बिरयानी आपको जमी कहती मुझे सिकंदराबाद जमी मुझे कर्नाटक पहुँच जाइए। तो आप मो पछे ट्रेन टा देखी पारे। तो मुझे कर्नाटक पहुँच जाइए। देखी तेलंगाना थी तेलंगाना पर मुझे कर्नाटक पहुँची जाइए। कदली कि अजा माँ खाइबे कहले। तो मो पछाड़ देखिए ट्रेन अच्छी मो बगी A1। तो मुझे पहुँची जाइए आसिकी कर्नाटक। तापर हूँ महाराष्ट्र स्टार्ट हम सोलापुर जंक्शन वाड़ी स्टेशन। आपर गोटे ही मात्र आ गोटे अच्छी कर्नाटक स्टेशन। देखुं मु महाराष्ट्र अलरेडी पहुँची जाइए। महाराष्ट्र फास्ट स्टॉपेज सोलापुर। तो मु महाराष्ट्र पहुँच जाइए। ओजा ठिया मो ट्रेन टा ठिया बोगी अच्छी। तो मुझे सोलापुर फास्ट स्टॉपेज जहाँ हूँ महाराष्ट्र सोलापुर। तो मुझे महाराष्ट्र पहुँच जाइए। प्राय गोटे स्टेशन पर मो स्टेशन आसी पुणे जंक्शन। तो आपको एकाथर देखी पुणे जंक्शन देखा मामू आसुँच गोटे मामू कार नहीं आसुँच। तो देखिए कौन हो देखा एकाथर। देखिए आम पुणे जंक्शन पहुँची देख भाई बैग सब नहीं आसी गेट पाक सब गेट पाक रेडी ठिया पुणे जंक्शन में पहुँची। तो ये टाइम है 10:50 11:10 सुधा पुणे जंक्शन पहुँची। तो आप एकाथर देखिए पुणे जंक्शन तो लगेज स्थल को ओह्लैदेवी। पुणे जंक्शन व्यू देखीदेवी आप पूरा आगे तो लगेज ओह्लैदेवी। आम पुणे पहुँच जाइए आसिक। तो यहाँ हूँ पुणे स्टेशन पुणे जंक्शन। पुणे जंक्शन आसिक पहुँच जाइए। लगेज नहीं जाऊँ लगेज नहीं जाऊँ। तो मुझे लगेज मुझे धरवी स्टेशन बाहर पलि आसी। यहाँ हूँ पुणे स्टेशन बैक साइड देखा। तो ये गाड़ी पार्क करते। तो
ତାପରେ ମାମୁଁ ଯିବା ରାଇଟ୍ ମାମୁଁକୁ ଠିକ୍ ବହୁତ ଲଗେଜ୍ ଦେଇଛି ଜାଣି କଥା କଟି କଟି ଆସିଥିବ। ଏଇଟା ହେଉଛି ପୁନେ ଷ୍ଟେସନ, ବହୁତ ବଡ଼ ଷ୍ଟେସନ ଅଛି ଏଇଟା। ଏପଟୁ ନେଇକି ଏପଟ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଅଛି। ତାପରେ ମାମୁଁ ଗାଡ଼ି କାଢ଼ି ଦେଇଛନ୍ତି ଲଗେଜ୍ ପୁରେଇକି ମାମୁଁ ଘରକୁ ଆସିବ।